एक दिन चिड़िया चिढ़ा को बोली, मुझे छोड़कर कभी उड़ तो नहीं जाओगे? चिढ़ा ने कहा, उड़ जाऊं तो तुम मुझे पकड़ लेना। चिड़िया बोली, मैं तुम्हें पकड़ तो सकती हूँ लेकिन फिर पा तो नहीं सकती। ये सुनकर चिड़े की आंखों में आंसू आ गए और उसने अपने पंख तोड़ दिए और बोला, अब हम हमेशा साथ रहेंगे। फिर एक दिन जोर से तूफान आया तो चिड़िया उड़ने लगी तो चिड़ा बोला, तुम उड़ जाओ, मैं नहीं उड़ सकता। तब चिड़िया बोली, अच्छा तुम अपना ख्याल रखना, कहकर उड़ गई। जब तूफान थमा तो चिड़िया वापस आई तो उसने देखा कि चिड्ढा मर चुका था और पेड़ की डाली पर लिखा था, काश वो एक बार तो कहती कि मैं तुम्हें नहीं छोड़ सकती, तो शायद मैं तूफान आने से पहले नहीं मरता।